आज मैं आपके सामने लेके आई हूँ कोई खाने बनाने की रेसिपी नहीं है, आज है एक आयुर्वेदिक नुस्खा। जी हाँ, आज आप लोग देख रहे होंगे आमतौर पर बहुत ही मौसम वेदरिंग चेंज होने की वजह से खांसी जो है बहुत फैलती जा रही है, जिसे हम ये भी बोल सकते हैं कि पॉल्यूशन की वजह से, क्योंकि शहरों में बहुत पॉल्यूशन हो गया है तो बच्चों को, बड़ों को, सभी को खांसी की समस्या है जो बहुत ज़्यादा फैल रही है। तो इसी खांसी की समस्या को हम सॉल्व करते हुए एक ऐसा आयुर्वेदिक नुस्खा लेके आए हैं जिसे हम बनाएंगे अपनी ही किचन में। चलिए फ्रेंड्स, फिर स्टार्ट करते हैं। और बट उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा फ्रेंड्स। चलिए फिर अपनी दवाई बनाना स्टार्ट करते हैं।